Good morning, students. This is Amandeep Singh, your math teacher. So today we will discuss topic decimal, and I am discussing exercise 3A. So side by side, I will explain you the basics of your decimal chapters as you do the questions of these chapters. So your first question is write the expanded form of this question. So expanded form means, so you know, first of all, you must know the place value. So after decimal, this is called tens place, and this is called hundreds place, hundredth, and this is called thousands place. So how you will write? So after decimal, it is 0 upon 10 because it's called tens place, and this is hundreds place, so you will write 2 upon 100. And this is ninth is a thousandth place, so you will divide with 1000. So this is your expanded form. So rest of the question, rest of the parts, you will do it yourself. And next question is arrange these decimals into ascending order. So how you will arrange in ascending order? First of all, the first step is you have to arrange these decimal numbers in like decimals. How you will राइट लाइक डेसिमल मीन्स हेयर सी मैक्सिमम देखो आप कि मैक्सिमम आफ्टर डिजिट आफ्टर डेसिमल सॉरी कितने डिजिट्स हैं दीज आर टू एंड दीज आर वन दिस इज वन सो आफ्टर डेसिमल यू हैव टू राइट टू डेसिमल प्लेसेस इट इज वन टू मेक इट टू डेसिमल प्लेसेस लाइक दिस ये तो ऑलरेडी टू डेसिमल प्लेसेस हैं तो ये सेम ही रहेंगे बट इट इज वन तो आप जीरो लगा दोगे उसकी जगह पे नाउ दीज आर लाइक डेसिमल नाउ कन्वर्ट इन टू असेंडिंग ऑर्डर मीन्स छोटे से बड़े बड़े की तरफ सो सबसे स्मॉलेस्ट कौन है सो दिस इज द स्मॉलेस्ट वन सो राइट इट एज फर्स्ट नंबर देन आफ्टर दिस 1.93 आफ्टर दिस 5.60 एंड आफ्टर दिस 6.92. So this is the method how to arrange the decimal number in ascending order. Similarly, other parts and descending order. Your next question is third question. Descending order भी same है, same method से करना है. But descending order means आपने बड़े से छोटे की तरफ जाता है. Descending means नीचे उतरता है. तो next one is fourth question. Convert 0.355 into fraction in its simplest form. So simplest form means you have to write. Simplest form means first of all you will write down the question again and remove the decimal. When you remove the decimal, you have 1000 in the base. So you will do the rough cutting in your rough space 355 divided by 1000. So cutting here it is going on the table of 5, 5, 7 is 35 and 5, 1 is 5 and 5, 2 is 10 and then 2, 0. So your answer is 71 upon 200. So it means because 71 is a prime number, so it doesn't go on any table. So this is your final answer. So ye ho gaya aapka simplest form convert ho gaya. And rest of the parts वो आप खुद ट्राई कर लोगे if you have a doubt you can ask me and fifth question is convert ये second part है 17.38 into mixed fraction so how you will do in mixed fraction first of all remove the decimal when you remove the decimal there are two places तो नीचे 100 आएगा sorry नीचे 100 आएगा now how to convert in mixed fraction just divide it But before division, you have to convert into simplest form. So, how to do in simplest form? So, you will divide 1738 by 100. Well, it is very easy. Don't cut. Okay? It is very easy to divide with 100. So, when you divide, this is your remainder. Now, how to write the number in mixed fraction? This is the method. Q R upon D. Q means quotient and R is remainder and D is divisor.
सो यू विल राइट लाइक दिस, क्यू आर अपॉन डी की फॉर्म में लिखोगे आप। सो ये अगर फ्रैक्शन चेक कर लो ये वाली कि ये आगे फर्दर कटिंग हो रही है, यस इट इज डिवाइडेड बाय डिविजिबल बाय टू, तो ये आगे 19/50, तो योर फाइनल आंसर इज 17/19/50। अगर आगे कटिंग हो सकती है तो आप जरूर करोगे। ओके सो स्टूडेंट दिस इज योर सिक्स्थ क्वेश्चन, एक्सप्रेस द फॉलोइंग फ्रैक्शन एज अ डेसिमल, इट मीन्स वी हैव टू कन्वर्ट दिस फ्रैक्शन इनटू डेसिमल। सो सिंपलेस्ट वे है कि नीचे जीरोस ले आओ, 20 है ना, तो मेक इट 100 बाय मल्टीप्लाई बाय 5। तो इफ यू हैव मल्टीप्लाई विद द डिनोमिनेटर एज 5 मल्टीप्लाई, तो यू हैव टू मल्टीप्लाई विद द न्यूमिनेटर आल्सो। सो योर आंसर विल बी, यू डू द रफ कैलकुलेशन इन रफ स्पेस, सो 85/100। सो हाउ टू कन्वर्ट इनटू डेसिमल, बिकॉज़ देयर आर टू जीरोस, तो फर्स्ट सेकंड डेसिमल, तो दिस इज अ मेथड, क्योंकि नीचे दो जीरोस है ना, तो कैसे कैसे करना है ध्यान से देखो, पहला दूसरा उसके बाद डेसिमल, क्योंकि नीचे टू जीरोस है, अगर नीचे वन जीरो हो फिर वन डिजिट के बाद डेसिमल, सो दिस इज योर आंसर। अगर इफ देयर आर थ्री जीरोस देन 1, 2, 3 डेसिमल, तो आफ्टर थ्री प्लेसेस यू पुट डेसिमल। आई थिंक आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज 7, कन्वर्ट इनटू लाइक डेसिमल्स। हम ये पहले भी कर चुके हैं इन असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर क्वेश्चन में कि हाउ टू कन्वर्ट इनटू लाइक डेसिमल। सबसे मैक्सिमम देखिए आपका कितने हैं आफ्टर डेसिमल, देर आर थ्री प्लेसेस, दिस इज वन प्लेस, दिस इज देर आर टू प्लेसेस, दिस इज वन प्लेस, तो थ्री प्लेसेस है मैक्सिमम, तो आपने सभी को थ्री प्लेसेस तक लेके जाओ बाय पुटिंग अ जीरो, 1, 2, 3 आफ्टर डेसिमल थ्री प्लेसेस हो गए, ये 2 है तो पुट 1, 0, ये ऑलरेडी 3 है तो ये सेम रहेगा, नेक्स्ट वन है 1, 2, 3, तो ये आपका आंसर। तो दिस इज लाइक डेसिमल, क्योंकि हमने इसको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं करना, तो वो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन आपका क्या है, ओनली कन्वर्ट इनटू लाइक डेसिमल। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज 8, 8 में वी हैव गिवन कि एक्सप्रेस एज मेंशन वी हैव टू कन्वर्ट 45 पैसा इनटू रुपीस। तो याद रखना जब हम छोटे से बड़े में कन्वर्ट करते हैं तो वी विल डिवाइड, किससे डिवाइड करेंगे वो डिपेंड करता है क्वेश्चन क्या है, 1 रुपी इज इक्वल टू 100 पैसा, तो 1 पैसा इज इक्वल टू 1/100 रुपीज, इट मीन्स अगर आपने पैसे को रुपीज में कन्वर्ट करना है यू हैव टू डिवाइड बाय 100, तो आपका आंसर आ जाएगा 45/100 रुपीज, ये रुपीज बन जाएगा, तो कन्वर्ट इन टू डेसिमल विच इज 0.45, आप इसको 0.45 भी लिख सकते हो, 0.45 भी लिख सकते हो, रुपीज लिखना ना भूलो। ओके नेक्स्ट बी पार्ट है 9 cm × m, ये भी छोटा है, मीटर इज स्मॉलर एंड सॉरी सेंटीमीटर इज स्मॉलर एंड मीटर इज लार्जर, तो यू विल डिवाइड, बट यू मस्ट नो कि 1 मीटर में कितने सेंटीमीटर, एज यू नो 1 मीटर इज इक्वल टू 100 cm, तो 1 cm इज इक्वल टू 1/100 m, तो इट मीन इफ यू वांट टू कन्वर्ट सेंटीमीटर इनटू मीटर यू हैव टू डिवाइड बाय 100, ये आपका आंसर आ गया, मीटर में कन्वर्ट हो गया, बट यू हैव टू राइट इन डेसिमल, तो आपका आंसर आएगा 1, 2, यहाँ पे कुछ नहीं है तो आप 0 लगाओगे, तो ये आपका आंसर आएगा 0.09, आगे मीटर जरूर आएगा। नेक्स्ट वन है यस दिस इज योर फिफ्थ पार्ट, ओके 30 मिनट एज एन आर, तो घंटों में कन्वर्ट करना है, 1 आर इज इक्वल टू 60 मिनट, तो 1 मिनट इज इक्वल टू 1/60 आर, इट मीन्स यू विल डिवाइड बाय 60, सो डिवाइड बाय 60 एंड इट विल कन्वर्ट इन टू आर, कटिंग हो रही है तो कर दो, 3 1 3, 3 2 6, तो आंसर इज 1/2 आवर, तो 1/2 आवर मीन्स 0.5
R. When you divide 1.2, your answer will be 0.5. Okay, everyone. So next question we will be discussing in the next video.